हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है शफ़ी मोहम्मद और आप लोग देख रहे हैं शफ़ी मोहम्मद यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की जो हम बात करेंगे एक अंडर 40,000 रुपीज़ बजट बिल्ड पीसी के ऊपर। तो मेरे एक दोस्त को पीसी बनवाना था, तो उसने मुझसे पूछा कि यार मेरे पास एक 40,000 रुपये का बजट है, तो मैं कौन सा पीसी बनवाऊँ। तो मैंने उसे सारे स्पेक्स बता दी कि आप फला पीसी बनवा दें, तो उसके आपको अच्छी गेमिंग प्रोवाइड कर देगा आपको 40,000 रुपीज़ के अंदर। क्योंकि 40,000 रुपीज़ यार इनफ होता है गेमिंग के लिए, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान में रहते हैं, आपको वैसे ही गेमिंग के लिए पेरेंट्स मना कर रहे होते हैं, ऊपर से आप 40,000 रुपीज़ भी करके एक गेमिंग पीसी कर ही लेते हैं, तो वो भी आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस 1080p गेमिंग करवा ही लेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी एक गेमिंग पीसी बनाना चाहते हैं अंडर 40,000 रुपीज़, तो वीडियो आपके लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो बहुत ही पसंद आएगी, और मेक श्योर कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो यार अभी जाके सब्सक्राइब करें और साथ साथ वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो हम प्रोसेसर लगाएंगे, तो प्रोसेसर वो होगा कि भाई Core i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर लगाएंगे। या Core i5 4th जनरेशन में 4570 और 4590 भी आता है। उसके बाद के सीरीज़ में 4670K और 4670 और 4690K भी आता है। तो ज़ाहिर सी बात है के सीरीज़ का लेंगे तो हमें ज़्यादा बजट से बाहर हो जाएगा, तो हम नॉर्मल फोर जनरेशन पे रहेंगे, जिसके साथ में नॉर्मल बेसिक चीज़ें यूज़ करेंगे। तो इस पीसी में जो भी चीज़ें यूज़ होंगी वो ऑलरेडी यूज है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है 40,000 रुपये में आप न्यू पीसी बना तो सकते नहीं। पाकिस्तान में वैसी चीज़ें इतनी महंगी हैं डॉलर की वजह से, तो पाकिस्तान में बहुत सी चीज़ें बहुत ही महंगी हो चुकी हैं। तो प्रोसेसर तो हमारा होगा Core i5 4th जनरेशन, जिसके साथ आपको अगर आप किसी भी आप एक ही शॉप से लें, आप एक ही शॉप से पूरा पीसी बिल्ड कराएंगे। अगर आप अलग अलग से कराएंगे तो आपके बजट से भी बाहर हो जाता है, और फिर वो आपको ऊपर नीचे होता है, फिर वो आपको महंगा पड़ जाता है। तो इसलिए Core i5 हम लेंगे, Core i5 4th जनरेशन, जिसके साथ हमें मदरबोर्ड और बेसिक केसिंग के साथ जाएंगे। तो ये हमें तीनों चीज़ें मिला के हमें पड़ गई Core i5 4th जनरेशन, प्रोसेसर, मदरबोर्ड और बेसिक केसिंग थी। बेसिक केसिंग नॉर्मल जो थी, तो हमें पड़ेगी 18,000 रुपये तक। तो इसके साथ जो हमने ये जो केसिंग के अंदर हमने पावर सप्लाई नहीं ली थी, विदाउट पावर सप्लाई ली थी, तो ये 18,000 तक पड़ गया था। और उसके साथ जो हमें एक पावर सप्लाई लेनी थी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हम ग्राफिक कार्ड लगाएंगे, गेमिंग पीसी तो ग्राफिक कार्ड भी लगाएंगे, तो ग्राफिक कार्ड के अच्छे हमें एक अच्छा पावर सप्लाई भी चाहिए। ग्राफिक कार्ड में आपको आगे चल के बताऊँगा कौन सा यूज़ करते हैं। तो पावर सप्लाई जो हम यूज़ करेंगे वो होंगी 500 वोट की नॉर्मल सी पावर सप्लाई, जो आपको पाकिस्तान में अराउंड यूज़ 2000 या 2.5 के तक, या अराउंड 2000 तक आपको बढ़ ही जाएगी। तो इसके साथ 20,000 रुपीज़ तक हमारा बजट चला जाता है। तब बात आ जाती है रैम और हार्ड डिस्क। तो रैम तो ज़ाहिर सी बात है हम ऑलरेडी 8 GB रैम यूज़ करेंगे DDR3, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है आप 40,000 रुपये का बजट बना रहे हैं, आप 4 GB रैम तो यूज़ करेंगे नहीं, क्योंकि 4 GB रैम तो वो 10,000 या 12,000 वाले लोग 10,000 या 12,000 बजट वाले लोग यूज़ करते हैं, क्योंकि उनके पास कम बजट होता है, तभी वो लो एंड गेमर होते हैं, तभी वो 4 GB रैम यूज़ करते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है आप 40,000 रुपये बना रहे हैं, तो कुछ शशके वशके तो होने चाहिए भाई। तो 8 GB रैम DDR3, वो भी आपको गेमिंग में एक अच्छी परफॉर्मेंस देती है, शशके नहीं, आपको गेमिंग में अच्छी परफॉर्मेंस देती है 8 GB, क्योंकि आप भी कम से कम भी जो गेम्स हैं जैसे फोर्टनाइट, PUBG, असासिन क्रीड और बैटलफील्ड जैसी गेम्स है, आपको कम से कम भी 8 GB रैम उनको मिनिमम चाहिए ही चाहिए, 8 GB रैम। तो इसके साथ 8 GB रैम DDR3 हो गया, तो इसके लिए आपको पाकिस्तानी मार्केट में अराउंड 3.5 के तक पड़ ही जाएगा। और इसके साथ जो हार्ड डिस्क हम लेंगे, ज़ाहिर सी बात है हम 500 साथ जाएंगे नहीं, तो 500 तो भाई 40,000 का बजट भी पीसी बनाया, तो ज़ाहिर सी बात है ज़्यादा गेम इंस्टॉल करेंगे तो कम से कम भी 1 TB की तो लेंगे ईजिली। तो 1 TB की हार्ड डिस्क आपको वेस्टर्न डिजिटल की यूज़ में आपको पाकिस्तान में पड़ जाएगी 2.5 के तक। तो अब जो हमारा टोटल बजट हो गया वो है 26,000 विदाउट ग्राफिक कार्ड, जिसमें हमने लिया है Core i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर विद मदरबोर्ड, बेसिक केसिंग, 500 वोट की पावर सप्लाई, और इसके साथ हमारे 8 GB रैम DDR3 और 1 TB के हार्ड डिस्क। तो टोटल हो गया 26,000 रुपीज़। अब हमारे पास पीछे ग्राफिक कार्ड के लिए बच जाते हैं 14,000 रुपये। तो अब 14,000 रुपये में एक अच्छा सा यूज़ ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं, जिसमें हमें जो 1080p मीडियम एंड लो सेटिंग्स पे गेमिंग बहुत ही ईजिली करवा सके। तो इसके लिए मैंने चुना है GTX 1050 2 GB वाला वेरिएंट, तो DDR5। ये 1050 है, 1050 Ti नहीं है, क्योंकि 1050 Ti आपको 17 से 18,000 रुपये का पड़ा। तो अगर आप 3-4 हज़ार रुपये और डाल के अगर 1050 Ti ले लेते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देगा बनस्बत 1050 के, क्योंकि 1050 2 GB है DDR5 और 1050 Ti वो आपको 4 GB DDR5 पड़ जाएगा। वो ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देगा 1050 के बनस्बत। तो अभी हमारे पास जो बजट था उसके अंदर रहते हमने 1050 लिया 2 GB वाला, जो हमें पाकिस्तानी मार्केट में अराउंड 12 to 13,000 तक देखने को मिल ही जाएगा। तो जिसके साथ अब हमारा बजट बन जाता है अराउंड 38 to 39,000 तक हमारा बजट पड़ ही जाता है। तो ज़ाहिर सी बात है अगर हमारा 1,000 रुपया बचा वो आप किराए में लगा दें। ज़ाहिर सी बात है अब पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत इतनी बढ़ गई है कि किराया भी महंगा हो गया, जिसकी वजह से तो आप 1,000 रुपये किराए में लगाएं, मतलब हमारा 40,000 अंडर 40,000 रुपीज़ का बजट बिल्ड पीसी पूरा तैयार हो चुका है, जिस पे आप 1080p मीडियम एंड लो सेटिंग्स पे बहुत ही इजीली गेम खेल सकते हैं, जिस पे आपको कोई बॉटल नेक देखने को नहीं मिलेगा, ना ही कोई लैग देखने को मिलेगा, क्योंकि ये प्रोसेसर
हमारे इस ग्राफिक कार्ड के साथ बिल्कुल ओके, बिल्कुल फिट है, क्योंकि हमने इसके साथ कोई हाई एंड ग्राफिक कार्ड या हाई एंड प्रोसेसर यूज़ नहीं किया जो बॉटलनेक देखने को मिले। तो आपको गेमिंग में बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, यकीन माने। और आप आप इस पीसी को लाइव स्ट्रीमिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे आजकल पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग लाइव स्ट्रीमिंग की तरफ आ रहे हैं, बहुत ही अच्छी बात है, लाइव स्ट्रीमिंग की तरफ आ रहे हैं, टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ रहे हैं पाकिस्तानी लोग। तो ये लाइव स्ट्रीमिंग के लिए भी एक अच्छा पीसी आप लोग के लिए साबित हो सकता है। ओके, तो फ्रेंड्स आज की वीडियो बस इतनी थी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कर दें, और जाते जाते प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइएगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, और दुआ में बहुत बहुत याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।